बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मानसून का आगाज़, वाक़र सेल तब्दीली, एक नैनो का बाकायदा आगाज़, मशरक़ी और वस्ती और मगरबी हवाओं के ताकतवर सिलसिलों की वापसी, बारिशों का इम्कान, लो प्रेशर और हाई प्रेशर की सूरत हाल जारी। अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों। अपने इलाके का मौसम जानने के लिए नीचे कमेंट करें, इंशाल्लाह आपको ज़रूर जवाब दिया जाएगा। चलते हैं मौसम की तरफ। आगे जाने से पहले आप सबसे गुजारिश करूँगा कि आज की पेशगोई इंतहाई अहम पेशगोई है, लिहाजा आप सब ने इसको लाजमी लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि हर कोई बाखबर रहे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट लाजमी करें। अब चलते हैं मौसम की मुकम्मल तफसीलात की तरफ। आज आपको साथ कुछ अहम पेशगोइयाँ शेयर करूँगा जिनके बारे में काफ़ी दिनों से मुख्तलिफ ममालिक ख़ासतन मशरक़ी बस्ती में मौजूद परदेसी भाई मालूमात हासिल करना चाहते हैं। आज सोच के अपने तमाम भाइयों को इस अहम मौसमी सूरत हाल से आगाह करता चलूँ। सबसे पहले बात करते हैं मानसून के हवाले से। मानसून फ़िलहाल काफ़ी हद तक कमज़ोर हालत में आगे बढ़ रहा है और भारत के मुख्तलिफ इलाकों को मुतासर करता हुआ नेपाल तक पहुँच चुका है। मानसून की दो शाखें हैं, एक बंगाल की तरफ से जबकि दूसरी बेर अरब की जानिब से आगे बढ़ रही हैं। उम्मीद की जा रही है इंशाअल्लाह मानसून 2026 का आगाज़ पाकिस्तान में इस माह के आखिरी दिनों में जनूबी और जनूबी मशरक़ी सिंध और कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में हो सकता है। अगर दीगर मगरबी सिलसिलों की बात करें तो फिर मानसून मगरबी हवाओं का एक ताकतवर सिलसिला हमारे मुल्क में दाखिल हो चुका है। यह सिलसिला आहिस्ता आहिस्ता पूरे मुल्क में फैल जाएगा और मुल्क के बेशतर इलाकों में कहीं हल्की, कहीं दरमियानी और कहीं तेज़ बारिश का सबब बन सकता है। अगर हम मशरक़ी बस्ती पर नज़र डालें तो काफ़ी दिनों से मौसम मुसलसल खुश्क और गर्म रहा है। ख़ुसूसन ओमान, दुबई, कतर, सऊदी अरब, इराक, शाम, उर्दन, फ़लस्तीन, ईरान और अफ़गानिस्तान के कई इलाकों में कई मौसम मगरबी सिलसिला असरअंदाज नहीं हुआ था। अब हालात बदलने वाले हैं और उम्मीद की जा रही है कि बारिशें दोबारा लौट सकती हैं जो कई दिनों तक मुसलसल जारी रह रही थी। अगर बहरहाल की दर्जा हरारत पर नज़र डालें तो वहाँ मुसलसल तब्दीलियाँ देखी जा रही हैं। बस मौसमी मॉडल के मुताबिक एक नैनो मुकम्मल तौर पर डिक्लेयर किया जा चुका है जबकि कुछ मॉडल अब भी मज़ीद तस्दीक के मुतासिर हैं। अब बात करते हैं वाकर सेल के हवाले से। वाकर सेल से मुराद ये है कि बहर अरब, सऊदी अरब और मिस्र, सूडान और लीबिया की तरफ हाई प्रेशर गालिब रहता है जबकि ऑस्ट्रेलिया की तरफ को लो प्रेशर ज़्यादा मजबूत होता है। आने वाले दिनों में उम्मीद की जा रही है कि यह सूरत हाल तब्दील हो सकती है। अगर वाकर सेल में तब्दीली आती है तो अफ्रीका के वो इलाके कई सालों से खुश्क और साली का शिकार है, ख़ुसूसन सूडान, मिस्र, लीबिया और इनके इलाकों में बेहतर बारिशें हो सकती हैं। अगर मुझे सूरत हाल रही तो एक मजबूत एक नैनो या सुपर एल नैनो भी डिक्लेयर किया जा सकता है। उम्मीद की जा रही है कि आने वाले हफ्तों में वाकर सेल मज़ीद तब्दील होगा। ऑस्ट्रेलिया के तरफ हाई प्रेशर जबकि अरब, सऊदी अरब और मिस्र, लीबिया और सूडान की तरफ के लो प्रेशर मजबूत हो सकता है। अगर ऐसा हुआ तो मगरबी सिलसिले काफ़ी हद तक जनूबी की तरफ सकते हैं। याद रखें कि फौरी तौर पर बारिशों का आगाज़ होना ज़रूरी नहीं है ताकि अगले 3 से 4 हफ्तों के दौरान अगर एल नैनो मुकम्मल तौर पर डिक्लेयर हो जाता है तो सूरत हाल में बड़ी तब्दीली आ सकती है। इस सूरत में अफ्रीका के कई ममालिक में भी बारिशों के इम्कान बढ़ जाएंगे। मगरबी सिलसिले नीचे की तरफ झुकते हुए आएंगे जबकि अरब खत्े में लो प्रेशर की मौजूदगी इन बारिशों को मज़ीद तवज्जो दे सकती है। तकरीबन अगस्त से मगरबी सिलसिले मज़ीद जनूबी तरफ आना शुरू हो सकते हैं। इस बार मौसम सरमा में मामूली बारिशों का इम्कान दिखाई दे रहा है। बेशतर मौसमी मॉडल इस बात की निशानदेही कर रहे हैं कि अगस्त, सितंबर, अक्टूबर और नवंबर के दौरान बारिशों की सरगर्मी में इजाफा हो सकता है। ख़ुसूसन सऊदी अरब, यमन, ओमान, कतर, कुवैत, इराक, शाम, उर्दन, फ़लस्तीन और ईरान, अफगानिस्तान, सूडान और मिस्र, लीबिया और पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में बेहतर बारिश की उम्मीद की जा रही है। वाकर सेल में तब्दीली के इम्कान काफ़ी मजबूत दिखाई दे रहे हैं। इस वजह से इस साल में मौसम सरमा के मामूल से पहले शुरू होने के इम्कान भी मौजूद हैं। मगरबी सिलसिले अगर मज़ीद जनूबी की तरफ आए तो मौसम सरमा गैर मामूली बारिशों का सबब बन सकता है। जहाँ तक मानसून का ताल्लुक है तो इंशाल्लाह मानसून हमारे लिए अच्छी बारिशें ले आ सकता है क्योंकि मगरबी सिलसिले अभी आहिस्ता आहिस्ता जनूबी की तरफ असर कर सकते हैं। मानसून का पहला मरला इसमें कमज़ोर रह सकता है, इसलिए हम शिमाल, मगरबी और वस्ती इलाकों में फिर भी अच्छी बारिशों का सबब बन सकता है। जनूबी इलाकों में इब्तदाई मरले के दौरान बारिश के इम्कान निस्बतन कम दिखाई दे रहे हैं। दूसरी मरले में उम्मीद की जा रही है कि इंडियन ओशन डायपोल पॉजिटिव फेज की जानिब जा सकता है जबकि नैनो भी मुकम्मल तौर पर डिक्लेयर हो सकता है। ये एक लॉन्ग रेंज फॉरेस्ट जिसमें 100% तक तब्दीली के इम्कान हमेशा मौजूद रहेंगे। खुलासा ये है कि अगस्त और सितंबर में मगरबी सिलसिले काफ़ी हद तक जनूब की तरफ सर सकते हैं। वही बारिशें लौट सकती हैं जिनका कोई सालों से कमी महसूस की जा रही है। अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर के दौरान गैर मामूली बारिशों के इम्कान मौजूद है। सूडान, मिस्र, लीबिया, ईरान, अफगानिस्तान, सऊदी अरब, यमन, ओमान, कतर, कुवैत, इराक, शाम, उर्दन, फ़लस्तीन, पाकिस्तान की सूरत मुतासिर हो सकते हैं। आप खुद भी लाइव रेंज मौसमी मॉडल का जायज़ा ले सकते हैं। मॉडल से इस कस्म की रुझान निशानी कर रहे हैं ताकि इतनी फैसला अल्लाह ताला के हाथ में है, वही बेहतर जानता है और वही बेहतरीन फैसला करने वाला है। इंशाल्लाह उम्मीद की जा रही है खुशगवारी के खात्मे के लिए रहमतुल आल बारिशें दोबारा लौटेंगी और आने वाले महीनों में कई इलाकों में खुशगवार तब्दीलियाँ देखने को मिल सकती हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाजमी
شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور اس کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔